आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। इस वीडियो में हम जो बात करेंगे वह है सीजीएल 2023 के मेंस की टाइपिंग। आपको कितनी स्पीड बनानी चाहिए, कौन से ऐसे रूल्स हैं जो आपको जानना बेहद ज़रूरी है टाइपिंग में पास होने के लिए, टाइपिंग की तैयारी कैसे करें, या फिर आपको अगर टाइपिंग आती है, सीजीएल एग्ज़ाम दे चुके हैं तो आपको क्या करना चाहिए, इन्हीं सब बातों पर हम डिस्कस करेंगे। अब पढ़ाई तो कर ही रहे हैं, तैयारी के साथ साथ जो सीजीएल मेंस में सबसे इम्पॉर्टेंट है वह है कंप्यूटर और टाइपिंग। अगर आप इनमें से किसी भी में फेल हुए तो आप एग्ज़ाम में फेल हो जाएंगे। आपके नंबर कितने भी हाई हों, आप एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। अच्छा, कुछ लोग तो स्पीड की वजह से फेल होते हैं, लेकिन कुछ लोग क्या है कि स्पीड अच्छी है लेकिन उनको रूल्स के बारे में थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन थी, इस वजह से पिछली बार लोग फेल हो गए। और वो सारे रूल्स हमने अच्छे से बताए भी थे, लेकिन उनके पास वीडियो पहुंची नहीं होगी तो उन्होंने गलती कर दी और अच्छे अच्छे नंबर लेके जो इंस्पेक्टर पोस्ट पा सकते थे उनको कुछ नहीं मिला, वो बाहर हो गए। सीजीएल मेंस में सभी पोस्ट के लिए टाइपिंग और कंप्यूटर को क्वालिफाई करना ज़रूरी है। आप दोनों में से किसी में भी अगर फेल होते हैं तो कोई भी पोस्ट आपको नहीं मिलेगी। तो क्या सारी पोस्ट के लिए बस क्वालिफाई करने से काम चल जाएगा? तो ऐसा नहीं है। कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिनके लिए टाइपिंग और कंप्यूटर दोनों में भी हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स चाहिए, और कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिसके लिए आपको बस टाइपिंग में हायर स्टैंडर्ड्स चाहिए, और बाकी जितने भी मैक्सिमम पोस्ट हैं उनके लिए आपको दोनों में बस क्वालिफाई होना है। अगर मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स की बात करें कंप्यूटर वाले पेपर में और टाइपिंग में, तो कंप्यूटर में आपको जो है जनरल के लिए 30%, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 25% और बाकी सब के लिए 20%। अगर नंबर में निकालेंगे तो 60 नंबर के पेपर में 18 नंबर और 25 निकालें तो 15 नंबर, 18, 15 और 12 नंबर। ये है मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स कंप्यूटर के पेपर का। इसका हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स जो रखा था इन्होंने वो 27 नंबर रखा था जनरल के लिए, उसके अलावा 24 और 21 ये था हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स आउट ऑफ 60। और अगर टाइपिंग की बात करें तो टाइपिंग आपका 15 मिनट का होगा, जिसमें 2000 की स्ट्रोक्स आपको प्रेस करने होंगे। अगर स्पीड में हम आप इसको निकालेंगे तो लगभग 27 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड चाहिए। इसका जो कट ऑफ बनता है वह एरर के बेस पे बनता है, और जो एरर आपको अलाउड है, मिस्टेक जो आपको अलाउड है, मिनिमम के लिए है, जनरल के लिए 20%, 25 और 30% का क्राइटेरिया है। और अगर इसके हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स की बात करें तो 5, 7 और 10% है। जनरल के लिए 5%, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी, एसटी, ईएसएम के लिए 7% और पीडब्ल्यू के लिए, पीडब्ल्यूडी एंड अदर्स के लिए 10% है। अब आइए बात करते हैं कि आपको कितनी स्पीड बनानी है सेफ होने के लिए। देखिए 27% तो रिक्वायर्ड स्पीड है, लेकिन मिनिमम जो आपको मार्जिन रखना है 8-10 वर्ड पर मिनट का रखना है, ताकि एग्ज़ाम में अगर थोड़ी बहुत कुछ दिक्कत आती है तो वो भी आप टैकल कर ले जाएं और क्वालिफाई कर ले जाएं। तो आपको 27 वर्ड पर मिनट स्पीड नहीं बनानी है, आपको बनानी है 35 प्लस स्पीड, अगर आप एग्ज़ाम क्वालिफाई होना चाहते हैं सेफली। क्या ज़रूरी है कि जिसकी 35 नहीं होगी वो फेल हो जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है कि बोर्ड अच्छा मिला, पैसेज ठीक ठाक आया तो आप 30 से या 27 वर्ड पर मिनट, 28 वर्ड पर मिनट पे भी क्वालिफाई कर ले जाएंगे। लेकिन होता क्या है, कई जगहों पे हार्ड कीबोर्ड मिल जाता है, उस पर स्पीड आपकी कम आती है, कई लोगों के हाथ कांपने लगते हैं,
तो इन सिचुएशन को टैकल करने के लिए आपकी स्पीड जो है मिनिमम 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। अब ये तो ठीक है, कई लोगों के मन में आता है कि सर स्पीड तो इसमें कम मांगते हैं, 27 मांगते हैं, तो क्या हम प्रॉपर टाइपिंग सीखें, टच टाइपिंग बिना देखे, या फिर हम देख के ही 2-4 फिंगर से टाइप कर ले जाएं। तो इसमें भी देखिए, जिनके पास लैपटॉप वगैरह है वो काफ़ी टाइम से चला रहे हैं, कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, 2-4 फिंगर से ही करते हैं, उनकी स्पीड ऑलरेडी 20-25 वर्ड पर मिनट होती है। तो वो अगर ऐसे भी करके खींचेंगे ना 4 फिंगर से भी, तब भी वो 35 क्रॉस कर जाएंगे, 38-40 तक पहुंच सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इससे स्पीड नहीं बनेगी। लेकिन जो लोग अभी नए हैं, जिनकी स्पीड नहीं बनी है, उन्होंने कंप्यूटर पे बहुत ज़्यादा काम नहीं किया है टाइपिंग, तो ऐसे लोगों को प्रॉपर टच टाइपिंग सीखनी चाहिए। और जो टच टाइपिंग है ये 25-30 दिन में आप सीख सकते हैं। अगर आपको टाइपिंग नहीं आती और टाइपिंग सीखनी है तो आप हमसे टाइपिंग सीख सकते हैं। बहुत आसानी से आपको टाइपिंग करवा दी जाएगी। पहले आपको बेसिक कंटेंट पे प्रैक्टिस करवाई जाएगी, फिर आपको एग्जाम बेस्ड टेस्ट दिया जाएगा, उस पर प्रैक्टिस करवाई जाएगी। अलग से आपको कुछ करना ही नहीं है, हो जाएगा। और जिनको टाइपिंग आती है वो लोग भी अपना प्रैक्टिस कर लें। जिन्होंने पिछली बार दिया था लगभग 25 है, किसी की 30 है, वो लोग भी प्रैक्टिस करें। और आप लोगों के लिए जिनको टाइपिंग आती है, टेलीग्राम पर मंडे से 31 जुलाई से आपको डेली टेस्ट दिया जाएगा। तो आप वहाँ पे डेली प्रैक्टिस करके स्पीड बढ़ा सकते हैं। कोई अगर प्रॉब्लम होगी, कोई कंफ्यूजन होगा, तो वहाँ पे भी पूरी आपको हेल्प की जाएगी। तो मंडे से आप फ्री टेस्ट दे सकते हैं। और अगर कुछ रूल्स की बात करें, जो लोग न्यू हैं उनको नहीं पता होगा, जो पुराने हैं उनको हो सकता है रूल्स पता हो, तो 2-4 रूल्स अभी जान लीजिए। जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, आपके एग्ज़ाम में जो आपका पैसेज आएगा वो हाईलाइटेड नहीं होगा। ऊपर पैसेज टाइप होगा, नीचे आपको टाइप करना होगा। ऊपर जब कुछ लाइंस दिखेंगी 6-7 लाइन, फिर आप स्क्रॉल करेंगे, फिर करेंगे तो 2 से 3 बार आपको स्क्रॉल करना पड़ेगा पूरा पैसेज टाइप करने के लिए। 3 बार रख लीजिए। ना ही कंटेंट हाईलाइट होगा और ना ही खुद से स्क्रॉल होगा, आपको माउस से ऐसे खींच के स्क्रॉल करना पड़ेगा। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है जिसकी हम बात कर रहे थे, कई लोग फेल हो गए जो इंस्पेक्टर बन सकते थे, स्पीड भी बहुत अच्छी बना लिए थे, लेकिन बस रूल्स के वजह से वो फेल हो गए। उन्होंने क्या किया कि टाइपिंग ख़त्म करने के बाद दोबारा शुरू से एंटर प्रेस करके टाइपिंग करने लगे। उनको लगा कि हमने तो 10 मिनट में ही ख़त्म कर दिया 15 मिनट का पैसेज, हमारी तो स्पीड कम आएगी, तो हम चलिए फिर से करते हैं, ज़्यादा स्पीड लाते हैं। तो ऐसा करना ही नहीं था, क्योंकि आपकी स्पीड चेक ही नहीं की जाएगी। आपकी कितनी गलतियां हैं इसी बेस पे आपका कट ऑफ बनाया जाएगा। अगर कोई छूटता भी है तो वो भी वो गलती में काउंट करके कट ऑफ बनाएंगे। तो आपको पैसेज कंप्लीट करने के बाद बस जस्ट रुक जाना है। बैक स्पेस वगैरह प्रॉपर काम करेगा। तो जहाँ पे गलती दिखे बैक स्पेस से, किसी लेटर में दिक्कत है तो वहाँ पे माउस से क्लिक करिए, लेटर डिलीट करिए, तुरंत वो जो सही लेटर है वो डाल दीजिए। तो आपको बस गलतियाँ सुधारनी है। में कई लोगों क्या है, अनाउंसमेंट हुआ कि चलो अच्छा ठीक है तुम्हारा खत्म हो गया, उन्होंने पूछा सर टाइप कर दें, अब वो टाइप कर दिए। दोबारा बोले अच्छा कर दो टाइप, वो बैठे बैठे दोबारा टाइप कर दिए, चले गए। जबकि हमने बार बार बोला था कि किसी की भी नहीं सुनना है। एसएससी ने जब रूल दे दिया है, आपको उस रूल के अकॉर्डिंग ही काम करना है। पैसेज खत्म करके आप सुधारिए, और आगे हम बारी बारी से एक एक पॉइंट पर डिस्कस करते रहेंगे। वीडियोस आती रहेंगी। आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। मंडे से फ्री टेस्ट भी चालू हो रहा है सीजीएल के लिए टाइपिंग का, और जिनकी स्पीड ठीक है वो बस टेस्ट पे प्रैक्टिस करें, आपकी स्पीड बढ़ती रहेगी। और जो लोग टाइपिंग हमसे सीखना चाहते हैं वो लोग टाइपिंग सीख सकते हैं। 25 से 30 दिन में आपकी ठीक ठाक स्पीड आ जाएगी, और चाहेंगे तो 30 दिन में ही आप 30 क्रॉस कर जाएंगे। तो पढ़ाई तो करते ही रहिए। पढ़ाई के साथ साथ टाइपिंग और कंप्यूटर को बिल्कुल भी इग्नोर ना करिए, क्योंकि अगर कंप्यूटर में और
टाइपिंग में आप हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स क्रॉस कर जाएंगे तो आपको पोस्ट मिलने के चांसेस बहुत अच्छे बन जाएंगे। पिछली बार भी यही हुआ था, क्योंकि जो पीएसए वाली पोस्ट थी उसमें हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स चाहिए था टाइपिंग और कंप्यूटर दोनों के लिए। लोगों ने नंबर तो बहुत अच्छे लाए लेकिन स्कोर वो क्रॉस ही नहीं कर पाए हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स। इस वजह से वो लोग कोई भी पोस्ट नहीं ले पाए और इसी वजह से इसकी पोस्ट जो है बस 291 गई थी, बाकी 307 से स्टार्ट था। और आप इसको ध्यान में देकर चलिए कि कंप्यूटर में भी हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स क्रॉस करना है और टाइपिंग में भी, जो कि बहुत आसान है। आप एक घंटा टाइपिंग पे दे लीजिए और आधे घंटे कंप्यूटर पे पढ़ेंगे तो ये आराम से क्रॉस हो जाएगा। बाकी टाइम में आप मैथ पढ़िए, इंग्लिश पढ़िए, जीएस पढ़िए, सब पढ़िए, एकदम दबा के पढ़िए, लेकिन इसको बिल्कुल भी इग्नोर ना करिए और मेहनत से एकदम तैयारी करते रहिए। आपका निश्चित रूप से सिलेक्शन होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।